हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल रतन नॉलेज वर्ल्ड में। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमसे जुड़े रहिए। अगर आप रेलवे ग्रुप डी और असिस्टेंट लोको पायलट में एक सीट को ऑक्यूपाई करना चाहते हैं, एक सीट अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़े रहें। निश्चित तौर पर आप हमसे जुड़ेंगे, इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ओवरऑल वो आपको अपने आप और हम मिलकर उनको हल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। चलिए जी, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे हैं जो बार बार पूछे गए हैं, आप और हम मिलकर डिस्कस कर रहे हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन है, मधुमक्खी पालन को कहते हैं, मधुमक्खी पालन को कहते हैं तो मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं, मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, रेशम कीट पालन को कहते हैं, रेशम कीट पालन को कहते हैं तो रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं, रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। सबसे अधिक प्रोटीन होता है, यानी कि सबसे अधिक प्रोटीन किस में पाया जाता है, तो सबसे अधिक प्रोटीन सोयाबीन के अंदर पाया जाता है। ठीक है, ओवरऑल इस प्रकार के क्वेश्चन आते रहते हैं तो आप इनसे अपना बेस बनाएं, हमसे जुड़े रहें। तो इसके साथ साथ इस चैनल पे हम आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम और आप मिलकर डिस्कस करते रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हल्दी का रंग पीला किस कारण से होता है, हल्दी का रंग पीला किसके कारण होता है, एक तत्व पाया जाता है उसमें जिसे कुरकुमिन बोलते हैं, कुरकुमिन। आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, कुरकुरे का जो रंग है वो पीला होता है, तो इस प्रकार से हल्दी का रंग कैसा होता है, हल्दी का जो रंग पीला होता है वो किस तत्व के कारण होता है, कुरकुमिन के कारण। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। लहसुन में तीव्र किस कारण होती है, लहसुन में तीव्र किस कारण होती है। पीछे के एग्जाम में ये क्वेश्चन 2 से 3 बार आ चुका है। तो लहसुन में तीव्र का क्या कारण है, कौन सा तत्व पाया जाता है, तो एलिसीन, एलिसीन तत्व के कारण लहसुन में तीव्र होती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। मूली का तीखापन किस कारण होता है, यानी कि जो मूली का तीखापन है वो किस कारण होता है, कौन सा तत्व उसमें पाया जाता है, तो आइसोसाइनेट, आइसोसाइनेट पाया जाता है जो कि कारण है मूली के तीखेपन होने का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोलियम पदार्थों के अपूर्ण दहन से बनती है, तो जितने भी पेट्रोलियम पदार्थ हैं जो पोल्यूशन करते हैं उनका अगर अपूर्ण दहन नहीं हो पाता, जिसके कारण कौन सी गैस बनती है, कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसे CO से दर्शाते हैं। और सभी दोस्तों को बता दूं कि ये जो लगभग अपने जो वायु प्रदूषण, एयर पोल्यूशन जो हो रहा है उसमें 50% जिसके कारण हो रहा है, 50% का जो सहयोग है वो CO गैस का ये है, कार्बन मोनोऑक्साइड से भी इसे बोलते हैं, तो CO। ठीक है, सबसे ज़्यादा पोल्यूशन वाली गैस यही है। नेक्स्ट है दोस्तों, हीमोग्लोबिन से जुड़कर कौन कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है, हीमोग्लोबिन से जुड़कर कौन कार्बोक्सिक हीमोग्लोबिन बनाती है, उस गैस का नाम बताना है, तो गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसे CO से दिखाते हैं। तो दोस्तों, हमारे रक्त के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है, उसके अंदर ऑक्सीजन होता है। हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है रक्त के अंदर, कि वो अपने शरीर के जो प्रत्येक अंग है उन तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड उसके साथ मिलकर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है, जिससे क्या है कि अपने को सांस लेने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो ये जो है पोल्यूशन कारक गैस है CO, जिसे कार्बन मोनोऑक्साइड भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC, क्लोरोफ्लोरोकार्बन किसे कहते हैं, तो फ्रेयॉन गैस को कहते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं AC और फ्रिज में ये गैस का यूज़ किया जाता है, फ्रेयॉन गैस। और ओजोन परत में जो छेद हो रहा है, ओजोन परत को जो डिमेज कर रहा है, उसमें मुख्य ये गैस है जो नुकसान पहुंचा रही है, वो फ्रेयॉन गैस ही है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। मुख्य ग्रीन हाउस गैस है कौन सी है, मुख्य ग्रीन हाउस गैस है कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि CO2। वैसे तो दोस्तों क्या है कि काफ़ी गैस है जो इनको इफेक्ट कर रही है, मुख्य ग्रीन हाउस में काफ़ी गैसें आती है, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड SO2, हाइड्रोजन सल्फाइड जिसे H2S से भी दिखाते हैं। तो इसी प्रकार से कार्बन डाइऑक्साइड भी आती है, तो CO2। लेकिन ये CO2 जो है वो मुख्य ग्रीन हाउस गैस है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। अम्लीय वर्षा नाम किसने दिया, अम्लीय वर्षा नाम किसने दिया, उस वैज्ञानिक का नाम बताना है। तो वैज्ञानिक क्या है, रॉबर्ट ऑगस्ट, रॉबर्ट ऑगस्ट ने अम्लीय वर्षा नाम दिया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से मिलता जुलता है, वर्षा जल का कितना pH को अम्लीय वर्षा कहते हैं, यानी कि कितना उसका pH मान हो जाए उसे अम्लीय वर्षा बोलते हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं कि ये pH वैल्यू होती है, हर चीज़ की डिसाइड है, तो इसके आधार पर अम्लीय क्षारीय हम इसको बोलते हैं। जैसे वर्षा का जो जल है वो उदासीन होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए, यानी कि 7 अगर किसी का pH होता है तो वो न्यूट्रल माना जाता है। लेकिन अगर वर्षा जल का pH
5.6 हो गया यानी कि 5.6 हो गया तो उसे अम्लीय वर्षा बोलेंगे, जो कि नुकसानदायक है हमारे लिए, इस प्रकृति के लिए। तो वर्षा जल का कितने पीएच को अम्लीय वर्षा बोलते हैं? तो अगर पीएच 5.6 या इससे कम हो गया तो उसको अम्लीय वर्षा बोलते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा हानिकारक है। ठीक है दोस्तों, ताजमहल का जो पीलापन आ रहा है, ताजमहल में अभी पीलापन हो रहा है, वो किसके कारण हो रहा है? उसको पत्थरों का कैंसर बोलते हैं। ताजमहल के अंदर जो पीलापन आ रहा है उसे अपने पत्थरों का कैंसर बोलते हैं। ये क्या है? ऐतिहासिक इमारतों का इसमें क्षरण होने लग जाता है। इसके अंदर मेन जो गैस जिम्मेदार है वो है SO2। SO2 इसमें गैस है वो जो नुकसानदायक है, जो कि ताजमहल और ऐतिहासिक जो इमारतें हैं उनको नुकसान पहुंचा रही है। इसके कारण क्या है कि इनके जो पत्थर वगैरह हैं उनका क्षरण होने लग जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। पश्चिमी यूरोपीय देशों में अम्लीय वर्षा को कहते हैं, यानी कि पश्चिमी यूरोपीय देशों और अमेरिका में अम्लीय वर्षा को क्या कहते हैं? लेक किलर के नाम से इसे जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पश्चिमी यूरोपीय देशों में अम्लीय वर्षा को क्या कहते हैं? लेक किलर के नाम से जाना जाता है, इन्हें लेक किलर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। चिकन पॉक्स जिसे छोटी माता भी कहते हैं, तो इस रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? त्वचा। दोस्तों आपको बता दूं कि इस प्रकार के क्वेश्चन पीछे के एग्जाम्स में काफ़ी बार आ चुके हैं, तो आप और अपने सभी मिलकर इसी प्रकार के क्वेश्चन हैं जो आएंगे अपने हल करते रहेंगे, अपने डिस्कस करते रहेंगे। तो इसी प्रकार से चिकन पॉक्स छोटी माता रोग का प्रभावित अंग है, यानी कि अगर चिकन पॉक्स किसी को हो जाता है तो उसमें कौन सा शरीर का जो अंग है वो प्रभावित होगा? तो त्वचा उससे प्रभावित होगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। स्वाइन फ्लू रोग का प्रभावित अंग है, तो यानी कि स्वाइन फ्लू अगर किसी को रोग हो जाएगा तो उसमें प्रभावित अंग कौन सा है? तो श्वसन तंत्र। तो उससे श्वसन तंत्र जो है उस पर प्रभाव पड़ेगा। स्वाइन फ्लू रोग में श्वसन तंत्र प्रभावित होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं। आगे है नाको का पूरा नाम, NACO। ये क्वेश्चन भी पीछे ग्रुप डी के अंदर आ चुका है। नाको का पूरा नाम नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन है। नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन नाको का पूरा नाम है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वस्तुओं का ताप ज्ञात करने वाला यंत्र है। वस्तुओं का ताप ज्ञात करने वाला यंत्र है पायरोमीटर। इससे वस्तुओं का ताप ज्ञात कर सकते हैं, जो चाहे कुछ दूरी पे भी हो तो भी उन वस्तुओं का ताप ज्ञात कर सकते हैं। ऐसा एक यंत्र है जिसे पायरोमीटर बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, गैस का दाब यानी कि गैस का प्रेशर ज्ञात करने वाला यंत्र है, तो उसे बोलते हैं मैनोमीटर। मैनोमीटर बोलते हैं। गैस का दाब ज्ञात करने वाला यंत्र मैनोमीटर है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। समुद्र की गहराई नापने के लिए कौन सा यंत्र काम में लाते हैं? तो फैदोमीटर। तो फैदोमीटर एक ऐसा यंत्र है जो समुद्र की गहराई नापने के काम आता है फैदोमीटर। ठीक है। बाइसिकल यानी कि जो साइकिल है उसका आविष्कार किसने किया? तो उसका आविष्कार उस वैज्ञानिक का नाम बताना है। तो के मैकमिलन वैज्ञानिक थे, उन्होंने बाइसिकल का आविष्कार करा था। ठीक है दोस्तों, फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया? बहुत इजी क्वेश्चन है, काफ़ी बार आ चुका है। फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया? वाटरमैन ने। तो फाउंटेन पेन का आविष्कार वाटरमैन ने किया था। ठीक है दोस्तों, मूत्र का रंग हल्का पीला होने का क्या कारण है? मूत्र का जो रंग है वो हल्का पीला जो है कौन से वर्ण के कारण या कौन से तत्व के कारण होता है? तो उसके अंदर यूरोक्रोम पाया जाता है। दोस्तों आपको बता दूं, यूरोक्रोम हीमोग्लोबिन के टूटने से बनता है। यूरोक्रोम हीमोग्लोबिन के टूटने से बनता है, जिसके कारण मूत्र का रंग हल्का पीला होता है। ठीक है दोस्तों, 1 ग्राम ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त होती है। काफ़ी बार आया ये भी क्वेश्चन, जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये वही क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं अपने, जो पीछे के एग्जाम्स में आ चुके हैं और आगे आने वाले एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण है। अपने वही क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो 1 ग्राम ग्लूकोज का अगर पूर्ण ऑक्सीकरण होगा तो कितनी ऊर्जा प्राप्त होगी? तो वो होगी 4.2 किलो कैलोरी। 4.2 किलो कैलोरी। ठीक है दोस्तों, चलिए, शरीर का कितना प्रतिशत भाग प्रोटीन से मिलकर बना होता है? जो मानव शरीर है उसका कितना प्रतिशत भाग प्रोटीन से मिलकर बना होता है? तो लगभग 15% भाग प्रोटीन से मिलकर बना होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन से अंग में होती है? तो जांघ, यानी कि जैसे फीमर, उस हड्डी का नाम है फीमर। इस प्रकार से भी आता है, एक मानव शरीर में ऑप्शन में फीमर भी दिया हो सकता है, या इस प्रकार सकता है सबसे लंबी हड्डी कौन से अंग में होती है? तो जांघ। ठीक है दोस्तों, आज के इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, शरीर का कौन सा अंग कभी स्थिर नहीं रहता? तो हृदय है, आप सभी जानते हैं। तो कुछ इजी क्वेश्चन भी थे जिन्हें डिस्कस करा, लेकिन ये अपने को क्लियर करने जरूरी थे ताकि किसी प्रकार का कोई अपने को संशय ना रहे। तो आप हमसे जुड़े रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। अगर कुछ भी आपको दिक्कत आ रही है तो अवश्य कमेंट करें। थैंक यू टू ऑल।